बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 6 सितंबर 2025 के दिन और सुबह के 8 बजने वाले हैं। तमाम दरियाओं का हाल से आपको अपडेट कर देता हूँ। दरिया चनाब का सैलाबी रेला मुल्तान मुजफ्फरगढ़ में है और ख़ासी शिद्दत के साथ और बहुत ज़्यादा नुकसान कर रहा है। बहुत सारे इलाके ज़ेर आब आ चुके हैं, मकानात वगैरह फसलात वगैरह तबाह हो चुकी हैं, तो सूरत हाल ख़राब है। और दूसरा जो पीछे दरिया चनाब का सैलाबी रेला है वो इस वक्त जंग में है। चनियोट से थोड़ा पानी का लेवल कम हो रहा है और आगे त्रिमू बराज पर उसका लेवल बढ़ रहा है, और इधर बल्लोकी पर भी लेवल बढ़ रहा है और सिदनई बराज पर कम हो रहा है। तो आगे चलकर दोनों रेले जब इधर कबीर वाला की हदूद में दाखिल होंगे तो पानी तो उतना ही बनता है जिस तरह से तो FFD करने का। FFD ने कहा कि जो त्रिमू बराज है वो 5 लाख तक जाएगा। अगर 5 लाख तक जाता है तो पिछला 5.5 तक गया तो 50,000 का ये फ़र्क हुआ। और रावी जो है वो भी 1,20,30 तक चला जाएगा, क्योंकि पीछे बल्लों की जो है वो बढ़ रहा है, तो वो आगे रावी भी बढ़ेगा जब चनाब का पानी यहाँ पे पहुँचेगा। तो कुल मिलाकर रावी और चनाब का फ़र्क 1 लाख क्यूसेक का है। तो उससे देखना होगा कि पहले वाले रेले पर जाता है या उससे कम रहता है, क्योंकि पहले भी पानी भरा खड़ा है। तो ये चंद एक सवालात हैं जो सबके ज़हन में हैं। बाकी दरिया सतलुज में जो सैलाबी रेला उसने भी बहुत तबाही मचाई है, लोग बहुत परेशान हैं और 1 माह से ऐसा हो रहा है। अभी भी गंडा सिंह वाला 3 लाख से ऊपर है और सुलेमानकी का जो लेवल है वो 1,32,000। इस्लाम से 1 लाख क्यूसेक जो आगे जा रहा है ये भी खासा नुकसान पहुंचा रहा है। छोटे बड़े बांध टूट रहे हैं, लोगों के घरों में पानी दाखिल हो रहा है और लोग जो अंदाज़ा लगा रहे हैं उससे कहीं ज़्यादा पानी बन जाता है। रावी की भी यही सूरत हाल है, सतलुज और चनाब की भी। तो ये आप समझ लें कि 19 लाख क्यूसेक एक हफ़्ता में आप समझ लें कुल मिलाकर पानी अगला पिछला बनता है रावी और चनाब का, जो वहाँ से भारत से दाखिल हुआ। अगर उसमें 4 लाख तक एक दफ़ा गया था, 385 तक ये वाला जो है सतलुज का, तो उसको भी शामिल कर लें तो 23 लाख क्यूसेक बनता है। तो बहरहाल इस तरह की सूरत हाल आप डाटा में शेयर कर देता हूँ। गंडा सिंह वाला पर 3,03,000, सुलेमानकी पर 1,32,000, इस्लाम पर 1,03,000, रावी में जस्तर पर 71,000, शादरा पर 1,07,000, बल्लोकी पर 1,57,000, सिदनई बराज पर 1,01,000, दरिया चनाब में मराला पर 90,000, खानकी पर 1,83,000, कादराबाद पर 1,84,000, चिनियोट ब्रिज पर 4,33,000 क्यूसेक, त्रिमू बराज पर 3,75,000 क्यूसेक, पंजनद पर 2,06,000, मंगला डैम से 9,000 क्यूसेक, रसूलपुर से खराज 0 है। दरिया सिंध में त्रिबेला डैम से 1,55,000, काबुल दरिया में 27,000, कालाबाग पर 1,73,000, चश्मा पर 2,33,000, तौसा पर 2,24,000, गुड्डू पर 3,25,000, सखर पर 2,78,000 और कोटरी पर 2,15,000 क्यूसेक। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।